तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। हम आपको करके दिखाते हैं वीडियो एडिट और उसमें साउंड म्यूजिक सारा कुछ लगा के दिखाते हैं और कहाँ से डाउनलोड करते हैं ये भी हम आपको बताएंगे। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुके हैं, फिर भी हम आपको डाउनलोड करके दिखाएंगे। तो चलिए हम करके दिखाते हैं आपको। तो वीडियो एडिट करते समय सॉन्ग कहाँ से लगाते हैं, उसके लिए आपको दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। एक VN एप्लीकेशन, दूसरा ओप्सी ब्राउज़र। तो चलिए हम करके दिखाते हैं। पहले VN में जाएंगे। VN में जाने के बाद कुछ इस प्रकार का आपको दिखाई देगा, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ प्लस वाले आइकन पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम अपनी एक वीडियो ले लेंगे जिसमें हमें साउंड लगाना है। तो चलिए हम यहाँ से एक वीडियो ले लेते हैं, कोई भी एक छोटा सा वीडियो ले लेते हैं आपको दिखाने के लिए। जैसे हमने ये वाली वीडियो ले लिया, इसको यहाँ से इसको हम यहाँ से क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देंगे। नेक्स्ट करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। ये देखिए, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ से हमें म्यूजिक डाउनलोड करके लानी है, फिर उसके बाद में यहाँ पर लगाएंगे। ठीक है, तो इससे हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद हम अपना ओप्सी ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। हर एक के फ़ोन में होता है। ये देखिए यहाँ पर ओप्सी ब्राउज़र ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको सर्च करना है मीटर नो कॉपीराइट म्यूजिक। ये देखिए, यहाँ पर सर्च कर देंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर ऊपर फेसबुक बैकग्राउंड म्यूजिक लगी हुई है, वो हमने नहीं डाउनलोड करना है, मीटा म्यूजिक करना है। तो ये देखिए दूसरे ऑप्शन वाला, इस पर हम क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ये खुल के कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा आपके सामने। देखिए साइड में डाउनलोड करने का भी ऑप्शन है। तो यहाँ पर बजा के देख लेंगे, कोई भी एक म्यूजिक बजा के देखिए, जो आपको अच्छी लगे वो आप यहाँ से डाउनलोड कर लो। यहाँ डाउनलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे और वो सेव होके गैलरी में आपके चली जाएगी। तो चलिए इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। ये देखिए ऊपर में डाउनलोड होना शुरू हो गया। तो म्यूजिक डाउनलोड हो गई। तो हम अब बैक आ जाएंगे। अब हमें फिर जाना है अपने VN एप्लीकेशन में। तो VN एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ से हमें म्यूजिक लगाना है। तो म्यूजिक वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। ये देखिए म्यूजिक वाला ऑप्शन बना हुआ है सबसे ऊपर में, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ से आपको म्यूजिक लगाना है। तो यहाँ पर चले गए, माई म्यूजिक पर चले जाएंगे। तीसरे नंबर पे देखिए ऊपर में जो भी आप डाउनलोड करोगे वो ऊपर में दिखाई देगा। ये देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस है। तो चलिए हम अपनी म्यूजिक जो डाउनलोड करके रखें वो यहाँ से ले लेते हैं। हमने ये वाली डाउनलोड किया था, ये देखिए आ गई। इसको हम यहाँ से सेव कर लेंगे। ऊपर सेव वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर आके जितनी आपकी वीडियो है उतनी ही ऑडियो की लेंथ होगी। ये देखिए यहाँ से कट कर देंगे, ये यहाँ पर जोड़ देंगे। ये देखिए जुड़ गई, ये आपकी म्यूजिक आ गई। अब यहाँ से आपको आवाज़ कम ज़्यादा करनी है तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। पिछला हिस्सा काट देंगे, फिर कुछ इस प्रकार का रह जाएगा। तो यहाँ पर हम बजा के देखेंगे। ये देखिए साथ में वो भी बज रही, इसकी हम ऑडियो बंद कर देंगे थोड़ी देर के लिए। फिर हम म्यूजिक बजा के देखेंगे। ये देखिए बज रही है। तो अभी दोस्तों इसमें एडिट करने में मज़ा नहीं आ रहा है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे,
सॉन्ग वाले ऑप्शन पर, और यहाँ दूसरे नंबर पर आप क्लिक कर देना। दूसरे नंबर पर क्लिक करने के बाद देखिए कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। जैसे वीडियो के शुरू में लगाते हैं, बढ़िया आवाज़ दिखाई देती है। ये देखिए यहाँ पर भी नो कॉपीराइट होते हैं सारी। ये देखिए बजा के देख लीजिए आप। ये देखिए वीडियो शुरू होती है, चालू होती है, ये देखिए सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। तो यहाँ से भी आप ले सकते हैं। जो वीडियो का एडिट करने में, जैसे कोई आप किसी चीज़ का लोगो दिखा रहे हो, उसके आने के टाइम जो आवाज़ आती है वो यहीं से आती है। ये देखिए तो आपको जो लगानी है वो यहाँ से कर लेंगे। हमने ये वाली ले लिया है। इसकी लेंथ बहुत छोटी होती है, तो इसको हम चला के देखेंगे। ये देखिए, पहली हम अपने ऑडियो की आवाज़ बंद कर देते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है शुरू में लगा के। ऐसे ही जहाँ जहाँ पे आपको लगाना है वहाँ पर ले जाके फिर उसी म्यूजिक वाले पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से जाएंगे। यहाँ से बहुत सारी कैटेगरी हैं। ये देखिए फ़नी वाली भी है इसमें। ये देखिए तो यहाँ से एक ले लेंगे, इसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इसको हम चला के देखेंगे कि कैसा लग रहा है। ये देखिए हंसने की भी आवाज़ आती है। तो इस प्रकार से आप अपने वीडियो में लगा सकते हैं। अगर वीडियो में कुछ नहीं समझ आ रहा है तो कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।